दोस्तों जब बात होती है एक बजट और अच्छे स्मार्टफ़ोन के बारे में तो हम सभी कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि मार्केट में इतने ज़्यादा फ़ोन अवेलेबल है इस रेंज में कि जब हम उसे लेने के बारे में सोचते हैं तो हम इतना ज़्यादा रिसर्च करते हैं कि हमें कोई एक ऐसा फ़ोन मिल जाए जो हमारे स्पेसिफिकेशन हमारे एक्सपेक्टेशन पे खरा उतरे। ऐसे में एक स्मार्टफ़ोन है जो पोको ने लॉन्च किया है जिसका नाम है पोको M3, जो कि इसकी जो स्पेसिफिकेशन है उस रेंज वाइज कोई भी ऐसा ब्रांड नहीं है जो आपको दे रहा हो। तो इसी फ़ोन की करने वाले आज हम अनबॉक्सिंग और देने वाले आपको रिव्यू कि फ़ोन कैसा है। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि ये फ़ोन अंदर से उसकी स्पेसिफिकेशन। लेकिन अनबॉक्सिंग करने से पहले हम दिखाते हैं आपको इसका बॉक्स, जो कि है ये बहुत ही वाइब्रेंट येलो कलर में पोको M3 बड़ी सी ब्रांडिंग के साथ।
ये थी पोको की अनबॉक्सिंग। उम्मीद करता हूँ आपको ये अनबॉक्सिंग पसंद आई होगी। और जहाँ तक बात करता हूँ इसके प्रोस और कॉन्स के बारे में, वैसे तो ऐसा कोई इसमें कॉन्स ज़्यादा है नहीं। इसमें जो भी स्पेसिफिकेशन है इस प्राइस रेंज में बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन जो सबसे बेहतरीन फीचर है वो इसका स्पीकर जो आपको देता है एक सराउंडिंग साउंड, क्योंकि इसमें लगे हुए हैं 2 स्पीकर, एक ऊपर और एक नीचे। और जब आप कोई भी वीडियो म्यूज़िक सुनते हैं या मूवी देखते हैं तो ये आपको एक्सपीरियंस देता है बहुत ही बेहतरीन। अगर हम इसके कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें सिर्फ एक ही कॉन्स है, वो इसका कैमरा, क्योंकि कैमरा थोड़ा और बेहतर हो सकता था। लेकिन प्राइस रेंज के हिसाब से भी इसका कैमरा अच्छा है। अगर आप डे लाइट में फ़ोटो खींचते हैं तो इसके फ़ोटोज़ आते हैं अच्छे, बस लो लाइट में इसके जो फ़ोटोज़ हैं वो थोड़े ब्लर आते हैं। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलता हूँ आपसे एक नए एपिसोड में नए वीडियो के साथ।